हेलो। सो हेलो एवरीवन, ग्रीटिंग्स ऑफ द डे। मैं रवि तिवारी। जैसा कि प्रीवियस सेशन में डीसी मोटर्स के बारे में डिस्कशन हो रहा था, तो आज के सेशन में हम लोग अगेन सेशन कंटिन्यू करते हैं एंड मोटर्स का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं, राइट। तो सेशन स्टार्ट करने से पहले कुछ बेसिक इंट्रोडक्शन। ये हम लोग गेट एकेडमी के चैनल पे हैं एंड आरआरबी जेई 2024 में 7,900 प्लस पोस्ट हैं, जिसके लिए सीबीटी 1 का एग्जामिनेशन ओवर हो चुका है। आप लोग सीबीटी 2 के लिए प्रिपेयर कर रहे होंगे। तो गेट एकेडमी के टीम के द्वारा आरआरबी जेई सीबीटी 2 के लिए ऑफिशियल सिलेबस के अकॉर्डिंग एंड एज पर दी स्टैंडर्ड एग्जामिनेशन पैटर्न के अकॉर्डिंग 99 टेस्ट 99 रुपीज़ में ऑनलाइन टेस्ट डिज़ाइन कर दिया गया है, जो कि लॉन्च हो चुका है। आप चाहें तो एनरोल कर सकते हैं, जिसमें 9 फरवरी से ये टेस्ट एक्टिव हो चुके हैं। टोटल 10 नंबर ऑफ टेस्ट हैं और 150 क्वेश्चंस आपको ईच टेस्ट में देखने के लिए मिलेगा, जिसमें सिलेबस जो है आपका जनरल अवेयरनेस के 15 क्वेश्चन, फिजिक्स केमिस्ट्री के 15 क्वेश्चंस एंड बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर के 100 क्वेश्चन, बेसिक्स ऑफ इन्वायरमेंट के 10 क्वेश्चंस, टेक्निकल एबिलिटी के 100 क्वेश्चंस देखने के लिए मिलेंगे। और ये सारे के सारे फुल लेंथ टेस्ट हैं, राइट। तो इस तरीके से टेस्ट सीरीज है, जो कि जस्ट आप 99 रुपीज़ में एनरोल कर सकते हैं। और गेट एकेडमी की वेरीफाइड टीम ने इस टेस्ट को डिज़ाइन किया हुआ है, तो ऑब्वियस सी बात है, वन ऑफ द बेस्ट टेस्ट सीरीज आपको गेट एकेडमी प्रोवाइड कर रहा है। 10 फुल एंड टेस्ट है, 1500 क्वेश्चन होंगे एंड पेपर पैटर्न आपको ऑलरेडी मालूम है, राइट। नाउ यूपीपीएससी एई के लिए भी टेस्ट लॉन्च हो चुका है। गेजेटेड ऑफिसर का पोस्ट है प्रीलिम्स के लिए, ध्यान दीजिएगा, ये प्रीलिम्स के लिए है मात्र, जो कि 99 रुपीज़ में आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। इसमें भी 1500 क्वेश्चन होंगे एंड 10 फुल एंड टेस्ट है, जो कि इस पैटर्न के अकॉर्डिंग है, जिसमें 100 क्वेश्चन इंजीनियरिंग एप्टीट्यूड के एंड 25 क्वेश्चन हिंदी के एंड 25 क्वेश्चन जी के जीएस के आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, राइट। जैसा कि सीबीटी 1 का एग्जामिनेशन ओवर हो चुका है एंड सीबीटी 2 का एग्जामिनेशन जल्द ही कंडक्ट होने वाला है, तो आप लोग सीबीटी 2 के लिए अच्छे खासे तरीके से प्रिपेयर कर रहे होंगे। और आप चाहें तो गेट एकेडमी के कोर्सेस में एनरोल कर सकते हैं, जो कि आपको 499 में सीबीटी 2 प्रोवाइड किया जाएगा, क्योंकि सीबीटी 1 का एग्जामिनेशन ओवर हो चुका है। एंड अगर आप आरआरबी जेई के लिए फ्रेश से स्टार्ट करना चाह रहे हैं, तो आप जस्ट 777 में सीबीटी 1 एंड सीबीटी 2 के कोर्सेस में एनरोल कर सकते हैं फॉर आरआरबी जेई अपकमिंग एग्जामिनेशंस, राइट। सो गेट 26 का कोर्स 2222 में अवेलेबल है। 27 का कोर्स 3333 में एंड 28 का कोर्स 5555 में अवेलेबल है। आरआरबी जेई एंड एसएससी जेई गेट एकेडमी के कुछ और भी कोर्सेस है, जैसे आरआरबी जेई एसएससी जेई 777 में कैंपस रिक्रूटमेंट ट्रेनिंग प्रोग्राम 777 में, ऑल स्टेट एई जेई एग्जामिनेशन 777 में, स्मार्ट कोर्स एंड डोपामाइन 555 कॉम्बो 1111 में, ईएससी नॉन टेक्निकल 777 में, गेट सब्जेक्ट वाइज एंड कॉम्बो कोर्सेज भी अवेलेबल है। गेट एक्सटेंशन की 25 में आपने एनरोल किया हुआ था, 26 में एक्सटेंड करना चाह रहे हैं, तो 1500 रुपये एक्स्ट्रा पे करके आप एनरोल कर सकते हैं। एंड यूपीपीएससी एई, जो कि गैजेटेड ऑफिसर का पोस्ट है, 1111 में आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। इस बार के प्रीलिम्स में 22 सब्जेक्ट्स इंजीनियरिंग एप्टीट्यूड के सेक्शन में कॉमन टू ऑल ब्रांचेस इंक्लूड हुए हैं, तो वो सारी चीज़ें आपको इस 1111 में प्रोवाइड कराई जाएंगी। और गेट के सब्जेक्ट वाइज एंड कॉम्बो कोर्सेस हैं, जैसे कि आप नेटवर्क, पावर सिस्टम, इलेक्ट्रिकल मशीन, पावर इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल सिस्टम, सिग्नल सिस्टम, इलेक्ट्रिकल मेजरमेंट एंड मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स, ईएमटी, एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स, माइक्रो प्रोसेसर जैसे सब्जेक्ट्स में इंडिविजुअल बेसिस पे अगर आप ये सब्जेक्ट्स में एनरोल करना चाह रहे हैं, तो आप इंडिविजुअल बेसिस से कर सकते हैं।
अदरवाइज आप अपने अकॉर्डिंग बेस्ट कॉम्बिनेशन भी इन कोर्सेज से चूज कर सकते हैं कि किन सब्जेक्ट्स का कॉम्बिनेशन आपको चाहिए अपने अकॉर्डिंग। तो उसके लिए आपको गेट एकेडमी की ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करनी होगी। जनरल एप्टीट्यूड ई बुक फॉर गेट एग्जामिनेशन, 13 से 15 मार्क्स का वेटेज होता है जनरल एप्टीट्यूड का, जिसका क्यूआर कोड स्क्रीन के सामने, इस क्यूआर कोड को अगर आप स्कैन करते हैं तो जनरल एप्टीट्यूड ई बुक तक आप पहुंच जाएंगे, जिसकी प्राइस 222 प्लस जीएसटी अवेलेबल ऑन गूगल ई बुक्स है। लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में भी अवेलेबल है, आप वहां से भी जाके फ्री सैंपल्स डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं कि ये ई बुक किस वे में ऑर्गेनाइज की गई है, जिसमें न्यूमेरिकल एबिलिटी, लॉजिकल रीजनिंग, वर्बल एबिलिटी, स्पेशल एप्टीट्यूड, टोटल नंबर ऑफ पेजेस 521 है। एंड इस बुक की खास बात यह है कि टॉपिक वाइज प्रीवियस 15 ईयर्स गेट क्वेश्चन विद डिटेल सॉल्यूशन यहाँ पे अवेलेबल है। और इसकी प्राइस 222 प्लस जीएसटी अवेलेबल ऑन गूगल ई बुक्स है। एसएससी जेई पेपर 1 प्रिपेयर करने के लिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की ई बुक लॉन्च हो चुकी है, आप चाहें तो एनरोल कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। आप सैम्पल्स गूगल प्ले स्टोर पे ई बुक वाले सेक्शन पे जाके देख सकते हैं एंड डाउनलोड कर सकते हैं, राइट। और जिससे आपको ये आइडिया मिलेगा कि ये ई बुक किस वे में ऑर्गेनाइज की गई है। ये इंडियाज फर्स्ट सब्जेक्ट वाइज एंड ईयर वाइज ई बुक है कि सेम सिंगल बुक में सब्जेक्ट वाइज एनालिसिस एज वेल एज ईयर वाइज क्वेश्चंस के एनालिसिस आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। तो चलिए आज के सेशन में हम लोग मूव करते हैं। तो यहाँ तक हम लोगों ने लास्ट सेशन में डिस्कस किया था। आज हम लोग बात करते हैं सिग्निफिकेंस ऑफ बैक ईएमएफ। सिग्निफिकेंस ऑफ बैक ईएमएफ, इट इज प्लेइंग द रोल ऑफ ऑपरेशन ऑफ एनर्जी कन्वर्जन फ्रॉम इलेक्ट्रिकल टू मैकेनिकल, कि इलेक्ट्रिकल से मैकेनिकल एनर्जी के कन्वर्जन के प्रोसेस में बैक ईएमएफ एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है इन केस ऑफ मोटर्स। और मैकेनिकल टू इलेक्ट्रिकल एनर्जी के कन्वर्जन में मैकेनिकल टू इलेक्ट्रिकल एनर्जी के कन्वर्जन में मतलब कि जनरेटर के केस में मोटर एक्शन, बैक टॉर्क एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। जिस तरीके से आपके मोटर्स में बैक ईएमएफ देखने के लिए मिलता है, उसी तरीके से जनरेटर्स में बैक टॉर्क देखने के लिए मिलता है। दोनों चीज़ों को समझने की ज़रूरत है। द एफिशिएंसी ऑफ द मोटर सिग्निफिकेंटली डिपेंड ऑन द बैक ईएमएफ, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है एफिशिएंसी। क्यों? क्योंकि एफिशिएंसी को हम लोग क्या लिख सकते हैं, आउटपुट डिवाइडेड बाय इनपुट, एंड आउटपुट को हम लोग EBIA डिवाइडेड बाय VIA से रिप्रेजेंट किया जा सकता है। क्योंकि मोटर, लेट मी ड्रॉ द मोटर। in order to have the clarity, ये सपोज करिए इस तरीके से मोटर हम लोगों ने ड्रॉ किया, सेल्फ एक्साइटेड मोटर है। या आपका आर्मेचर पार्ट जहाँ पे बैक ईएमएफ इंड्यूस होगा एंड यहाँ से आर्मेचर करंट निकलता है, और यहाँ पे आर्मेचर रेजिस्टेंस एंड ब्रश कॉन्टैक्ट ड्रॉप देखने के लिए मिलेगा। सॉरी, ये जनरेटर के केस में IA का डायरेक्शन इस तरीके से होगा, जबकि मोटर के केस में IA का जो डायरेक्शन है अपोजिट होगा।
पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ वोल्टेज में करंट इंटर करेगा, बिकॉज मोटर एज अ इलेक्ट्रिकल पावर सिंक का काम करता है। एंड ये आर एस एच है, एंड यहाँ पे जो करंट फ्लो करेगी ये आई एस एच होगी, यहाँ से आई ए आ रही है, एंड यहाँ से लोड करंट आएगी टोटल आई एल, और यहाँ से हम लोगों ने सप्लाई दे के रखा हुआ है, सप्लाई मीन वी, राइट। एंड यहाँ पे जो है मैकेनिकल आउटपुट आपको प्रोवाइड होगा, एन आरपीएम से ये शाफ्ट रोटेट करेगा, दिस इज शाफ्ट, और ये आउटपुट आपको प्रोवाइड हो रहा है, राइट। तो इस तरीके से मोटर होता है। अब इसकी एफिशिएंसी लिखना है तो आउटपुट डिवाइडेड बाय इनपुट लिखेंगे हम लोग। आउटपुट एनर्जी जो है या फिर आउटपुट पावर जो है इन फॉर्म ऑफ मैकेनिकल आउटपुट आपको प्रोवाइड हो रहा है, तो ई बी आई ए को हम लोग आउटपुट पावर से डिनोट कर सकते हैं, ई बी आई ए डिवाइडेड बाय इनपुट क्या दे रहा है, वी आई एल इनपुट दे रहा है, वी आई एल, राइट, वी आई एल एज अ इनपुट दे रहा है। और अगर सीरीज जनरेटर होता तो आई एल इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू आई ए, लेट मी राइट, सिंस आई एल इज इक्वल टू आई ए प्लस आई एस एच होता है, तो वी नो दैट आई एस एच की वैल्यू वेरी स्मॉल होती है, देयर फॉर इफ आई एस एच वेरी वेरी स्मॉल होता है, देयर फॉर आई एल कैन बी अप्रोक्सीमेटली written as IA, therefore efficiency is equals to EB IA divided by VIA, तो IA से IA cancel, तो EB upon V efficiency can be written, so here we can say that efficiency is directly proportional to back EMF, कि अगर बैक EMF की वैल्यू ज़्यादा होगी तो एफिशिएंसी ऑफ द मशीन ज़्यादा होगी, राइट। तो द एफिशिएंसी ऑफ द मोटर सिग्निफिकेंटली डिपेंड अपॉन बैक ईएमएफ, एफिशिएंसी इस तरीके से डिपेंड करती है आपके बैक ईएमएफ पे। सो वेयर V इज कांस्टेंट, क्योंकि वो सप्लाइड वोल्टेज है which is constant only, but V is not equal to EB, so efficiency is directly proportional to EB. नेक्स्ट जो पॉइंट है, द मैक्सिमम पावर डेवलप्ड इज ऑल्सो डिपेंड्स अपॉन बैक ईएमएफ, मैक्सिमम पावर डेवलप्ड, तो V इज इक्वल टू ई बी प्लस आई आर ए ड्रॉप हम लोग लिख सकते हैं, प्लस ब्रश कॉन्टैक्ट ड्रॉप लिखा जा सकता है। तो एक सिंप्लीफाइड वे में एक्सप्रेशन जो है केवीएल इक्वेशन का V इज इक्वल टू ई बी प्लस आई आर ए इन केस ऑफ मोटर होता है, और ब्रश कॉन्टैक्ट ड्रॉप वगैरह नेग्लेक्ट किया हुआ है यहाँ पे, तो दोनों टर्म्स में हम लोग V से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो V आई ए हो गया ये, और सिमिलरली यहाँ पे भी हम लोग आई ए से मल्टीप्लाई कर दें, आई ए से मल्टीप्लाई करना है दोनों टर्म्स में, एल एच एस एंड आर एच एस में, तो ये ई बी आई ए हो गया प्लस आई ए स्क्वायर आर ए, आई ए स्क्वायर आर ए हो गया। तो वी आई ए क्या होता है, दैट इज व्हाट एक्चुअली पावर इनपुट, बिकॉज आई एल इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू आई ए ओनली, so EBIA is V, EB is okay, EBIA is P, EBIA is P, power developed in armature, EBIA होगा, एंड VIA एज इट इज, एंड IA स्क्वायर RA को उधर ट्रांसफर किया हम लोगों ने, तो पावर इज इक्वल टू VIA माइनस IA स्क्वायर RA,
नाउ डीपी बाई डी आई ए करते हैं हम लोग, डिफ्रेंशिएट करते हैं विथ रिस्पेक्ट टू आई ए। सो ये हो गया v माइनस ये आई ए स्क्वायर है तो 2 IA आर ए इज इक्वल टू 0 कर दिया हम लोगों ने, राइट, फॉर टू ऑब्टेन द मैक्सिमम पावर कंडीशन, मैक्सिमम पावर फ्लो कंडीशन, राइट। सो वी कैन राइट v IARA drop is equal to v by 2 from this equation at p is equals to p maximum, p is equals to p maximum, p maximum का क्या कंडीशन है, dp by dia must be equal to 0, क्योंकि यहाँ पे वेरिएबल क्या है, ia ही है। v सप्लाइड वोल्टेज है जो कि कांस्टेंट है, आर्मेचर रेजिस्टेंस एक बार मशीन डिजाइन हो गई तो उसकी वैल्यू चेंज नहीं की जा सकती है। तो देयरफॉर IARA drop is equal to V by 2, V by 2 at P is equals to P maximum, कि मैक्सिमम पावर के कंडीशन में क्या होगा, देयरफॉर मैक्सिमम पावर का कंडीशन है V by 2 मस्ट बी इक्वल टू IARA ड्रॉप। तो P max इज इक्वल टू कितना आया, दिस वन इज ओनली P max इज इक्वल टू VIA माइनस IARA की वैल्यू क्या आई, IARA की वैल्यू V by 2 आई, तो V by 2 हम लोगों ने पुट किया मल्टीप्लाइड विथ IA, क्योंकि एक IA यहाँ पे बचा हुआ है। तो VIA में से हाफ IA सॉरी हाफ VIA माइनस कर दिया हम लोगों ने, तो हाफ बच गया, तो हाफ VIA बच गया एंड हाफ VIA इज इक्वल टू क्या होता है, VIA सॉरी V by 2 IARA क्या होता है, so half of VIA is equals to EBIA, therefore EB is equals to V by 2 we can write, EB is equals to V by 2 आ रहा है, EB is equals to V by 2, तो efficiency is equals to EB by V होता है, so if EB is equals to V by 2 so it is coming as half which is 50%. Under such condition the motor will operate at 50% efficiency only, right, कि मैक्सिमम पावर जब मशीन डेवलप करेगी तो उसकी एफिशिएंसी क्या होगी उस पर्टिकुलर कंडीशन में, जस्ट 50%, और ईबी की वैल्यू V by 2 के बराबर होगी। अंडर सच कंडीशन द मोटर विल ऑपरेट एट 50% एफिशिएंसी ओनली, देयरफॉर दिस इज नॉट द डिजाइन कंसिडरेशन, कि इस हिसाब से मशीन को इस हिसाब से डिजाइन नहीं करेंगे कि मैक्सिमम पावर मशीन डेवलप करके दे हम लोगों को। मशीन को कभी भी मैक्सिमम पावर के लिए डिज़ाइन नहीं करते हैं, क्योंकि उस समय उसकी एफिशिएंसी जो हो जाती है वो 50% होती है केवल। देयरफॉर दिस इज नॉट द डिज़ाइन कंसिडरेशन, जनरली मोटर्स आर डिजाइन टू गिव मैक्सिमम एफिशिएंसी नियर टू द रेटेड लोड कंडीशन, ये रेटेड कैपेसिटी कितनी है, फुल लोड कैपेसिटी कितनी है, उस हिसाब से उस मशीन को डिज़ाइन करेंगे, उसकी मैक्सिमम एफिशिएंसी डिज़ाइन करेंगे, राइट। और क्योंकि मैक्सिमम पावर डेवलप करने के लिए मशीन को अगर डिज़ाइन कर रहे हैं तो उसकी एफिशिएंसी सिर्फ और सिर्फ 50% हम लोगों को ऑब्टेन हो रही है, विच इज़ नॉट द गुड थिंग।
So IA is equals to V minus EB divided by RA from previous equation. So loss is 50% and 50% is the efficiency. So V minus V EB is equals to V by 2 we can write divided by RA. So IA is equals to V, V में से हाफ V गया तो हाफ बच गया तो V by 2 बच गया RA. तो IA की वैल्यू आ रही है V डिवाइडेड बाई 2 RA, V डिवाइडेड बाई 2 RA, V divided by 2RA. At starting EB की वैल्यू क्या थी 0, बैक एमएफ कितना मिल रहा था 0, क्योंकि स्टार्टिंग के कंडीशन में स्पीड कितनी थी 0, कि जितने स्पीड से रोटेट कर रहा था क्या अपने आप रोटेट करेगा क्या, नहीं, करंट इंजेक्ट किया हम लोगों ने. अब जब यहाँ पे करंट इंजेक्ट होंगे एन और एस पोल्स बनाएंगे, वो स्टेटर के एन और एस पोल्स को अट्रैक्ट करेगा एंड मूव करने की कोशिश करेगा. तो स्टार्टिंग के केस में AB की वैल्यू जब 0 है तो N की वैल्यू भी 0 है, दैट इज IA इज इक्वल टू V माइनस EB डिवाइडेड बाई RA. सो V माइनस 0 डिवाइडेड बाई RA विच इज 220 डिवाइडेड बाई 1, तो 220 amperes, right? Very high starting current drawn by motor gets damaged. So back EMF regulates the armature current and also makes the motor self regulating in nature. कि स्टार्टिंग में के केस में जब EB की वैल्यू जीरो नॉन जीरो हो, EB की वैल्यू जब नॉन जीरो हो तो EB जब आएगा तो ये ओवरऑल न्यूमरेटर वाला पार्ट कम होगा, जिससे IA आर्मेचर करंट स्टार्टिंग करंट जो होगी वो लिमिट की जा सकती है, रेगुलेट की जा सकती है. Very high starting current drawn by motor gets damaged, so back EMF regulates the armature current and also makes the motor self regulating in nature. Therefore I starting must be greater than I rated value, कि I rated से I starting की वैल्यू बहुत ज़्यादा हाई होगी. DC motor cannot be started directly, a starting resistance is required. तो डीसी मोटर्स को डायरेक्टली हम लोग स्टार्ट नहीं करते, स्टार्टिंग रेजिस्टेंस हम लोग यूज करते हैं इन ऑर्डर टू स्टार्ट द मोटर. देयरफॉर वी यूज स्टार्टर्स इन डीसी मोटर्स. तो ये थी बैक ईएमएफ की कहानी. V is equals to EB plus IARA. V is equals to EB plus IARA. सो वी आई ए कि दोनों तरफ आई ए से मल्टीप्लाई कर दें तो ये वी आई ए हो गया, और ये ई वी आई ए प्लस आई ए स्क्वायर आर ए हो गया. तो दिस इज वी आई ए इज इक्वल टू पी, ई वी आई ए इज पी प्लस आई ए स्क्वायर आर ए. So P can be written as
वी आई ए माइनस आई ए स्क्वायर आर ए। नाउ डी पी बाई डी आई ए किया हम लोगों ने टू ऑब्टेन द मैक्सिमम एफिशिएंसी कंडीशन। तो v, इसका डिफरेंशिएशन कितना हो गया, v माइनस टू आई ए आर ए इज इक्वल टू 0। नाउ कि ये जब इसके इक्वल टू 0 है, सो लेट मी राइट v इज इक्वल्स टू 2 आई ए आर ए, 2 आई ए आर ए, और वी कैन राइट v डिवाइडेड बाई 2 इज इक्वल्स टू आई ए आर ए, v divided by 2 is equal to IARA, which is IARA is drop only at P is equals to P maximum. So V by 2 is equals to IARA. So power is equal to VIA minus IA square RA होता है. So we can write VIA माइनस आई ए आर ए को हम लोग v बाई 2 लिख सकते हैं, v बाई 2 मल्टीप्लाइड विथ आई ए, तो ये एक में से हाफ चला गया तो हाफ बचेगा, वी आई ए डिवाइडेड बाई 2, दिस इज पावर, राइट, वी आई ए डिवाइडेड बाई 2। अब पावर होता क्या है, सिंस पावर ये आया पी मैक्स की वैल्यू, अब पावर होता क्या है, ई बी आई ए होता है, टू अटेन मैक्सिमम पावर, P should be equal to P max, so EBIA should be equal to VIA by 2, so IA से IA cancel, so EB is equal to back EMF should be V by 2, back EMF should be V by 2। अब ये कंडीशन निकल के आया फॉर मैक्सिमम एफिशिएंसी, एंड एफिशिएंसी इज इक्वल टू EB बाई V होता है। अब यहाँ पे EB की वैल्यू पुट किया हम लोगों ने, तो जस्ट 50% एफिशिएंसी हम लोगों को मिल रही है। इसीलिए कभी भी मोटर को जो डिज़ाइन करते हैं हम लोग मैक्सिमम एफिशिएंसी के अकॉर्डिंग नहीं डिज़ाइन करते हैं, रेटेड लोड के अकॉर्डिंग डिज़ाइन करते हैं कि रेटेड लोड पे हम लोगों को मैक्सिमम पॉसिबल एफिशिएंसी मिल सके। राइट, तो जहाँ से आई ए इज इक्वल टू वी माइनस ई बी डिवाइडेड बाई आर ए आ रहा है, एंड v minus v by 2 divided by RA, so IA is equals to v divided by 2 RA, इस तरीके से एक्सटेंड हुआ। सो एट स्टार्टिंग EB शुड बी, जब EB की वैल्यू 0 है तो NB क्या है, 0 है, क्योंकि स्टार्टिंग के टाइम पे क्या होगा, आपका मोटर है, लेट मी ड्रॉ द मोटर फर्स्ट, एट स्टार्टिंग
स्टार्टिंग के टाइम पे यहाँ पे वोल्टेजेस इंजेक्ट करके रखा हम लोगों ने, क्रॉस डॉट मान लीजिए, तो करंट भी फ्लो करेगा अकॉर्डिंगली, तो ऑपरेटिंग फ्लक्स लाइंस यहाँ पे सेटअप होंगी। मतलब कि ये आपका बन गया एन पोल और ये बन गया एस पोल। अभी एन पोल एस पोल को अट्रैक्ट करने की कोशिश करेगा, एस पोल एन पोल को, तो डायरेक्शन ऑफ रोटेशन जो होगा वो इस डायरेक्शन में पॉसिबल हो पाएगा। लेकिन इमीडिएटली आफ्टर गिविंग दिस सप्लाई आपके घर का सीलिंग फैन फुल स्पीड पे रन करना चालू कर देता है क्या? नहीं, वो कुछ टाइम कांस्टेंट लेता है अपनी स्पीड को चेंज करने के लिए। तो एट स्टार्ट एन की वैल्यू क्या होगी? 0। देयर फॉर ई बी इज इक्वल टू क्या होता है, हम लोगों ने ई जी का एक्सप्रेशन ऑलरेडी देखा हुआ है, जेड एन पी अपॉन 60 है, 5 जेड एन पी अपॉन 60 है, राइट। So from here we can write EB is also directly proportional to n phi, एंड नंबर स्पीड जब 0 है तो EB की भी वैल्यू क्या होगी? 0। तो EB शुड ऑल्सो बी 0 ओनली एट द टाइम ऑफ स्टार्टिंग, बैक EMF 0 होगा। तो ना आर्मेचर करंट को क्या लिखा जा सकता है? V माइनस EB डिवाइडेड बाई RA। सो EB की वैल्यू जब 0 है, जब कम है बहुत ज़्यादा, आर्मेचर करंट क्या होगा? एक दूसरे के इन्वर्स रिलेशन में है ये, आर्मेचर करंट वेरी वेरी हाई होगा। आर्मेचर करंट रेटेड करंट का, आर्मेचर करंट इस कंडीशन में रेटेड करंट का बहुत ज़्यादा होगा, सो विच विल डैमेज द वाइंडिंग, वी हैव टू रीवाइंड द मशीन। तो ये डैमेज कर देगा आपकी मशीन को। देयरफॉर हम लोग बैक ईएमएफ एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। आर्मेचर करंट को लिमिट करने की ज़रूरत है, जिसके लिए हम लोग रेजिस्टेंसेस कनेक्ट करते हैं स्टार्टिंग के केस में, एंड देयरफॉर वी यूज स्टार्टर्स इन डीसी मोटर्स, राइट। तो आज के सेशन में इतना ही। नेक्स्ट सेशन में अगेन हम लोग डीसी मोटर्स के आगे के कॉन्सेप्ट के बारे में बात करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। वेरी वेरी ऑल द बेस्ट। थैंक यू।